إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین، یہ محرم کا مہینہ جو اسلامی تاریخ کے لحاظ سے اور ہجری کیلنڈر کے لحاظ سے سال کا پہلا مہینہ ہوتا ہے، محرم کا یہ مہینہ ابھی چند دنوں پہلے شروع ہوا، اور محرم کے اس مہینے کے تعلق سے کچھ باتیں ہیں جو آپ کے سامنے پہلے عرض کرنی ہیں، کیونکہ مہینہ تو یہ ہر سال آتا ہے، باتیں اس کے بارے میں ہر سال ہوتی ہیں، لیکن چیزیں چونکہ ہر سال وہی ریپیٹ ہوتی ہیں اور وہی حالات ہوتے ہیں، وہی مسائل ہوتے ہیں، لوگوں کے سامنے وہی باتیں آتی ہیں، تو پھر انہیں یاد دلانا پڑتا ہے کہ اس سلسلے میں اسلامی تاریخ کیا ہے اور اسلام کا صحیح موقف کیا ہے، ایک مسلمان کا اسٹینڈ ہونا کیا چاہیے اور کس نظر سے اسے ان ساری چیزوں کو دیکھنا چاہیے. یہ ساری باتیں ہیں جو آج کے اس خطبے میں انشاءاللہ آپ کو یاد دلائی جائیں گی. سب سے پہلے، محرم کا یہ مہینہ جو اسلامی تاریخ کے لحاظ سے، ہجری کیلنڈر کے لحاظ سے یہ پہلا مہینہ، اور اس لحاظ سے یہ نیا سال جو آپ جس میں اس وقت زندگی گزار رہے ہیں، یہ سال میرے بھائیوں ایسے ہی گزرتے جا رہے ہیں، دنیا کی یہ عمر بھی ایسے ہی گزرتی جا رہی ہے، ہماری عمر بھی ایسے ہی گزرتی جا رہی ہے. ہم نے اپنی زندگی میں ایسے نہ جانے کتنے محرم دیکھے، اور ہماری زندگی کی کتنی بہاریں نہ جانے گزر چکی ہیں، اور ہر سال یہ آتا ہے، ہر سال ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ایک سال گزر چکا ہے اور پھر سے نیا ایک سال شروع ہو رہا ہے. یہ تاریخ کا ایک حصہ ہے جو ہمارے لیے عبرت اور نصیحت کا خزانہ بھی ہے. ہم سب کو چاہیے کہ ایسے موقع پر اپنی زندگی کا جائزہ لیں، اپنے حالات کا جائزہ لیں، اپنا حساب کریں کہ ہم نے پچھلے سال کیا کچھ کیا، کیا نیکیاں کی، اور ہم سے کیا کوتاہیاں ہوئیں، کیا کمیاں رہیں، ہماری نمازیں کیسی رہیں، ہمارا روزہ کیسا رہا، اور ہماری زکوٰۃ اور جو بھی صدقہ اور خیرات، جو بھی اللہ کے لیے نیک کام ہیں، وہ سب کام ہم نے کس انداز سے انجام دیے. یہ ساری چیزیں ہیں جو ہم سے جو ہے مطالبہ کرتی ہیں کہ ہم اپنا محاسبہ کرتے رہیں، دیکھتے رہیں کہ ہم سے غلطیاں کیا ہوتی ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ محرم ہی کے اس مہینے سے ایک چیز جڑی ہوئی ہے جسے یوم عاشورہ کہا جاتا ہے. یہ ایک تاریخ ہے جو محرم کی دسویں تاریخ
उस जिसे यौम आशूरा कहा जाता है। आशूरा का मतलब ही अरबी जबान में आशरा कहते हैं, 10 को 10 तारीख होती है, इसी मुनासिबत से उसे यौम आशूरा कहा जाता है। तो यौम आशूरा जो मुहर्रम की 10वीं तारीख है, इस तारीख से बहुत सी बातें जुड़ चुकी हैं और बहुत सी बातें होती रहती हैं। आज के इस खुतबे में बड़े मुख्तसर अंदाज में आपके सामने चंद बातें इसके ताल्लुक से जिक्र की जाएंगी। सबसे पहले याद दिलाने के लिए कि आशूरा का ये दिन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दिन रोज़ा रखा है, अपने सहाबा को भी आपने रोज़ा रखने की ताकीद फरमाई है। और ये भी हदीसों में आता है, सही हदीसें हैं कि कुरैश भी दौरे जाहिलियत से उस दिन का रोज़ा रखते थे। और ये भी मेरे भाइयों तारीख में बात साबित है कि कौम यहूद भी इस दिन का रोज़ा रखते थे, उनके यहाँ भी रोज़ा रखने की ये रिवायत पहले से चली आ रही थी। तो मक्के के लोग भी रखते थे, मदीने के लोग, मदीने में जो यहूदी आबाद थे वो भी इस दिन का रोज़ा रखते थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस दिन का रोज़ा रखा, आपके सहाबा ने भी रोज़ा रखा, बल्कि आपने रोज़ा रखने की ताकीद भी फरमाई और उसकी अहमियत बयान करते हुए आपने ये बात कही है, उसकी अहमियत बयान करते हुए आपने ये बात कही कि अगर कोई शख्स इस दिन का यानी यौम आशूरा का रोज़ा रखता है तो उसके एक साल के गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। उसकी आपने अहमियत भी बयान की, वैसे तो पूरे मुहर्रम के रोज़े की भी आपने अहमियत बयान की है, लेकिन ख़ास तरीके से आशूरा के रोज़े के ताल्लुक से ये बात है। और आपकी ये भी हिदायत रही, जब आपको ये पता हुआ, मालूम हुआ कि कौम यहूद इस दिन का रोज़ा रखते हैं, यौम आशूरा का रोज़ा रखते हैं, और आपने इसके बारे में भी मालूमात हासिल की कि ये क्यों रोज़ा रखते हैं, और कौम यहूद ने जब ये बात जिक्र की कि इस दिन अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम को, उनकी कौम को फिरौन जैसे जालिम शख्स के जुल्म के पंजों से नजात दी थी और जालिम को दरिया में गर्क कर दिया, डुबो दिया, मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल को उनके जुल्म से नजात दी थी। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने शुक्राने के तौर पर इस दिन का रोज़ा रखा और कौम यहूद इसी वजह से इस दिन का रोज़ा रखा करते हैं, और शुक्राने के तौर पर मूसा अलैहिस्सलाम की इत्तबा करते हुए वो रोज़ा रखा करते हैं। तो यही चीज़ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से भी कही कि नहनु अहक्कु बिमूसा मिनकुम, अपने सहाबा से कहा कौम यहूद के बारे में कि कौम यहूद से ज़्यादा तो हम जो है ज़्यादा मुस्तहिक हैं इस बात के कि हम जो है इस दिन का रोज़ा रखें, क्योंकि हम उनसे यानी मूसा अलैहिस्सलाम से ज़्यादा करीब हैं, और मूसा अलैहिस्सलाम जो शरीयत लेकर के आए थे और जो दीन लेकर के आए थे और जो दावत दुनिया में लेकर के आए थे तौहीद की, वो दावत आज हम उसके अलम्बरदार हैं, आज हमने तौहीद का डंका दुनिया में बजाना है। तो मूसा अलैहिस्सलाम की दावत के तो असल हकदार हम हैं, उनकी इत्तबा, उनकी इक्तिदा और उनकी पैरवी करने, उनको फॉलो करने वाले तो हम ज़्यादा हैं इन कौम यहूद के मुकाबले में, इसलिए हम इस दिन का रोज़ा रखेंगे। लेकिन ये याद रहे कि आपने ये भी कहा कि कौम यहूद की मुआफ़क़त ना हो, मुखालफत हो, अगर हम भी जो है 10वें दिन का रोज़ा रखते हैं, 10वीं मुहर्रम का रोज़ा रखते हैं और कौम यहूद भी 10वीं मुहर्रम का रोज़ा रखते हैं तो हमारे और उनके दरमियान ये मुआफ़क़त हो जाती है, ये मुताबक़त हो जाती है कि वो भी इस दिन का रोज़ा रखते हैं, हम भी रखते हैं, और हमारा दीन, हमारा इस्लाम, हमारा मज़हब हमें ये सिखाता है कि हमारी अपनी एक शान है, हमारी अपनी एक पहचान है, हमारी अपनी एक आइडेंटिटी है, हम दूसरों की मुआफ़क़त नहीं बल्कि अपनी एक ख़ास पहचान रखते हैं, लोगों को ये पता लगे कि ये उम्मत इस्लामिया है,
لوگوں کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ یہ آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ امت ہے، امت وسط، یہ کوئی قوم یہود نہیں، قوم نصارہ نہیں، مکے کے جو قریش کے لوگ یا مکے کے مشرکین تھے وہ مکے کے مشرکین نہیں، بلکہ یہ اپنی ایک الگ پہچان رکھتے ہیں۔ اس لیے آپ نے کہا کہ اگر میں آئندہ سال زندہ رہا تو میں نویں محرم کا بھی روزہ رکھوں گا، یعنی دو دن روزہ رکھیں گے، نو کو بھی اور دس کو بھی۔ میرے بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ گوارا نہیں ہوا، یہ پسند نہیں آیا کہ اس روزے کی عبادت میں بھی قوم یہود کی موافقت کی جائے، ہماری اپنی پہچان ہو، ہمارا اپنا معاملہ ہو، ہمارا اپنا دین ہے، ہمارا اپنا مذہب ہے، ہماری اپنی شناخت ہے، تو ہماری یہ شناخت، ہماری یہ پہچان باقی رہے۔ آپ کو یہ چیز گوارا نہیں تھی، کتنی افسوس کی بات ہے۔ آج ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم قوم یہود کی مخالفت کی بات کرتے ہیں، آج ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم ولا اور برا کی بات کرتے ہیں، ہم ساری باتیں ذکر کرتے ہیں، سب کچھ کہتے ہیں، لکھتے ہیں، بولتے ہیں، پڑھتے ہیں، لیکن کہاں، ہم جو کچھ بھی لکھتے ہیں، جو پیغام ہمارا ہوتا ہے، جو میسج ہمارا ہوتا ہے، کہاں بھیجتے ہیں؟ واٹس ایپ گروپ میں بھیجتے ہیں، ایک ایپ ہے اس میں بھیج رہے ہیں پیغام۔ کون سا پیغام ہوتا ہے؟ یہ مخالفت کا پیغام ہوتا ہے کہ ہمیں مخالفت کرنی چاہیے، لیکن خود ایپ کیا استعمال کر رہے ہیں؟ وہ ایپ استعمال کر رہے ہیں جو خود دوسروں نے ان کو دیا ہوا ہے۔ ہم یہ کرتے ہیں میرے بھائیوں کی جو ہے باتیں کرتے ہیں، موبائل میں لے کر انٹرنیٹ یوز کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، مخالفت کی بات کرتے ہیں، لیکن یہ خود بھول جاتے ہیں کہ جس ٹیلی فون پر وہ بات کر رہے ہیں، جس نیٹ کو یوز کر رہے ہیں، یہ سب بھی کسی اور ہی کا ہے اور دوسروں کا ہی یوز کر رہے ہیں۔ اب تک نہیں توفیق ہو سکی اس امت کو کہ اس کا اپنا کوئی ایپ ہو، اب تک میرے بھائیوں نہیں کوئی ایسی اس کی اپنی کمپنی ہو جو خود موبائل تیار کرتی ہو اور اسے استعمال کرتی ہو، ساری باتیں کرتے ہیں، ساری مخالفتیں، ولا برا، سارے مسائل، لیکن اسی مجلس میں جس میں یہ باتیں کرتے ہیں، چیزیں جو استعمال کرتے ہیں خود انہی کی استعمال کرتے ہیں۔ ایک طرف مخالفت کی بات زبان سے ہوتی ہے، لیکن خود کبھی یہ نہیں سوچا کہ ہماری خود ذمہ داریاں، ہماری اپنی کچھ شناخت تھی جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری اس آئیڈنٹیٹی کے بارے میں یہ کہا کہ روزے جیسی عبادت، موسیٰ علیہ السلام سے اس کا تعلق، ہم بھی روزہ رکھتے ہیں، وہ بھی روزہ رکھتے ہیں، کون سی بات ہے؟ کوئی بات نہیں، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بھی گوارا نہیں تھا کہ اس میں اور ہماری اور ان کی موافقت ہو، نہیں، ہماری اپنی ایک پہچان ہو۔ کاش یہ امت، امت مسلمہ میرے بھائیو، اپنے اس رسول کی کہ اس پیغام کو پہچانتی اور ہر چیز میں اس کا خیال رکھتی اور اس کا اپنا وجود ہوتا۔ اپنا وجود کا مطلب یہ کہ جو چیز بھی یہ استعمال کرتے ان کی اپنی ہوتی، ان کا پورا انٹرنیٹ کا سسٹم اپنا ہوتا، سارے ایپس ان کے اپنے ہوتے، اپنے بنائے ہوئے ہوتے، لیکن نہیں، کچھ بھی نہیں ہے میرے بھائیوں، کچھ بھی اپنا نہیں ہے، سب کچھ دوسروں کا ہے، ہم صرف اسے یوز کرتے ہیں، ہم یوزر ہیں، بنانے والے کوئی اور ہیں، اور انہی کی چیز استعمال کرتے ہوئے ان کی مخالفت کی باتیں ہم کرتے رہتے ہیں۔ تو
तो ये ज़रा गौर करने की बात है, सोचने की बात है। उसके बाद मैं आपको इसी जो है खुतबे की तरफ फिर लेकर के आता हूँ। ये बात भी मेरे भाइयों आप नोट कर लीजिए, अच्छी तरह से समझ लीजिए कि मुहर्रम की इस तारीख का ताल्लुक, इस 10 तारीख का ताल्लुक बाद के किसी भी वाक़े से नहीं है। लेकिन आज हमारी इस्लामी तारीख और हम मुसलमानों का मामला ऐसा हो गया है कि हमने इस महीने को और साथ में मुहर्रम की इस तारीख को, 10 तारीख को सिर्फ हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत से ही जोड़ करके देखते हैं। ये हमारा अकीदा है और हम बहुत ही खुले अंदाज में इसका ऐलान करते हैं, बहुत ही क्लियर अंदाज में कि हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे, उनके भाई हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के लखते जिगर और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे, इनसे हमें बेपनाह मोहब्बत है। और इनकी ये मोहब्बत मेरे भाइयों याद रखिए हमारे ईमान का हिस्सा है। अगर कोई शख्स हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से मोहब्बत नहीं रखता तो उसका ईमान सही नहीं है, उसे अपने ईमान का जायज़ा लेना चाहिए। ये मोहब्बत ही हमारे ईमान का हिस्सा है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा एक मरतबा, सही हदीस है ये, अपने इन दो नवासों के बारे में कहा कि जो इनसे मोहब्बत रखता है, जो भी इनसे मोहब्बत रखता है ये उसके ईमान की अलामत है, और जो इन दोनों नवासों से बुग्ज रखे ये उसके निफाक की अलामत है, ये उसके कुफ्र की अलामत है। तो मेरे भाइयों ये हमारे ईमान का हिस्सा है, हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासों से बेपनाह मोहब्बत रखते हैं और सारे सहाबा से हमारी मोहब्बत ऐसे ही है, सारे सहाबा से भी हम ऐसे ही मोहब्बत रखते हैं। और ये भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि सहाबा से मोहब्बत ये ईमान की अलामत है। आपने कहा अनसार से मोहब्बत ये ईमान की अलामत है और अनसार से दुश्मनी ये निफाक की अलामत। आपने दूसरे सहाबा के ताल्लुक से भी यही बात जिक्र की है। तो ये सब हमारे ईमान का हिस्सा है, हमें हर एक से मोहब्बत रखनी है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, अपने इन नवासों से बड़ी शदीद मोहब्बत थी मेरे भाइयों, बड़ी शदीद मोहब्बत थी। इन्हें अपने कंधों पर बैठा करके आप जाते थे, इनके लिए आप खुद सवारी बन जाते थे और अपनी पीठ पर सवार होकर के आप इनको खिलाया करते थे, उनके लिए आप जो है सवारी बन जाया करते थे। एक मर्तबा आप मस्जिद नबवी में खुतबा दे रहे थे, जुमे का दिन था, खुतबा दे रहे थे, तो आपकी ये दोनों आवाज़ें आ गए मस्जिद में, नाना को देख करके बड़ी तेज़ी के साथ मिंबर की तरफ बढ़े, तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रहा नहीं गया, आप मिंबर से उतर करके अपने इन दोनों नवासों को अपनी गोद में ले करके मिंबर पर आकर के फिर आपने अपने खुतबे को मुकम्मल किया। ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत थी। बच्चों से आप वैसे भी बड़ी मोहब्बत रखते थे और ख़ास तरीके से अपने इन दो नवासों से आपको बे इंतहा बेपनाह मोहब्बत थी। इतनी मोहब्बत थी कि आप जाते थे उनके घर पर, उनके साथ खेलते थे, उनको अपने पास लाते थे, और आपने यहाँ तक कहा अपने रब से दुआ करते हुए, अपने रब से दुआ करते हुए आपने कहा कि अय हमारे रब, अय अल्लाह, मैं अपने इन दो नवासों से बड़ी मोहब्बत करता हूँ, अल्लाहुम्मा फअहिब्बहुमा, अय अल्लाह तू भी इन दो नवासों से मेरे मोहब्बत रख।
आपने उनके बारे में ये बात भी फरमाई। और ये हदीस भी मेरे भाइयों साबित है कि आपने कहा, एक मर्तबा अपनी बेटी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा और दोनों नवासों के साथ में थे, आपने कहा कि मेरी ये बेटी फातिमा जन्नत में औरतों की सरदार होगी और मेरे दोनों ये नवासे जन्नत में जवानों के सरदार होंगे। आप अपने इन नवासों को कहते थे कि ये सरदार हैं, ये सईद हैं। इन अपनी हादा सईद सयुसलिहुल्लाहु बिही बैना फियतैन अज़ीमतैन मिनल मुमिनीन। ये बात आपने अपने नवासे हसन रदी अल्लाह ताला अन्हो के बारे में खास तरीके से कही। हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो के ताल्लुक से भी इस तरह की बातें मेरे भाइयों आई कि अल्लाह तबारक व ताला ने आसमान से फरिश्ते को भेजा और फरिश्ते को ये कहा कि जाओ। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त अपने नवासे के साथ थे, कहा कि जाओ, जाकर के ये कह दो कि ये जो उनके नवासे हैं हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हो, इन्हें बाद में कत्ल कर दिया जाएगा। ये पहले से ही फरिश्ते के जरिए से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता भी दिया गया था। ये एक तरह की बात थी, एक तरह की पेशिनगोई थी जो पहले से ही आपको जिक्र कर दी गई थी कि ऐसा आगे चल करके होने वाला है। तो ये शान थी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासों की। उनसे मोहब्बत मेरे भाइयों हमारे ईमान का एक हिस्सा है। उनके कत्ल और उनकी शहादत में जो लोग भी शरीक हैं वो सब की सब दुनिया से जा चुके हैं, ये सब हमको पता है। इसलिए अब आज के इस दौर में हमें खामखा उन बातों की तरफ लौट करके जाना और फिर कौन इसमें शरीक रहा, किसकी ये गलती है, कैसे ये हुआ, ये सारी बातें मेरे भाइयों आज के इस दौर में और उसे बयान करना, उसके जिक्र करने के पीछे पड़ना, ये किसका कोई भी फायदा नहीं है। खामखा की एक बात होती है कि अभी भी लोग हर साल फिर उसी के पीछे पड़े रहते हैं। ये तारीख का एक हिस्सा है, जो चीज़ हो चुकी है हो चुकी है, अल्लाह तबारक व तआला ने उसे मुकद्दर किया, वो चीज़ हो गई, एक बड़ी मुसीबत थी इसमें कोई शुबा नहीं है। और ये बड़ी शहादत थी हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हो की, बड़ी मजलूमियत की हालत में उन्हें शहीद किया गया। लेकिन मेरे भाइयों ये तारीख का एक हिस्सा है और तारीख हमें पता है। अब उस तारीख के ताल्लुक से हमें ज़्यादा बातें भी नहीं करनी चाहिए, जो हो चुका है वो हो चुका है, उसके बारे में अब जो है खामखा की बातें करके किसी के खिलाफ कोई बात करना या किसी के हक में कोई बात करना, ये जो है कुछ बेकार की चीजें होती। हमें क्या है, हमारा ईमान क्या है, हमसे मुतालबा क्या है, हमसे मुतालबा सिर्फ ये है कि गलती किसकी थी वो अल्लाह तबारक व ताला के यहां पहुंच चुका है। उसकी क्या सजा होगी अल्लाह तबारक व ताला वो तजवीज फरमाएगा। हम इस सिलसिले में किसी भी चीज के जिम्मेदार नहीं हैं और हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है। बस हमें सिर्फ इतना जानना होता है कि इस सिलसिले में हकीकत क्या है, हक क्या है। तो जिस अंदाज से ये कहानियां बनाई गई मेरे भाइयों बाद में हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत को लेकर के और पूरे तरीके से मुहर्रम के महीने को उसी के साथ जोड़ दिया गया। और मुहर्रम का महीना जब भी आता है फिर तो वही बातें दोबारा फिर याद दिलाई जाती हैं, वही तस्करे होते हैं। ये जो बातें हैं मेरे भाइयों, इसके बारे में सिर्फ और सिर्फ इतना याद रखिए कि ये तारीख का एक हिस्सा है जो गुजर चुका है। अब हमें उसकी तरफ मुड़कर नहीं देखना चाहिए। गलती किसकी थी वो भी हमारे पास नहीं है। हम किसी के ताल्लुक से भी लान तान करें इस वक्त बैठ करके मेरे भाइयों, तो ये हमारे ईमान का हिस्सा नहीं है, ये हमारे ईमान का जुज नहीं है।
बिल्कुल कोई इसकी ज़रूरत भी नहीं है, क्यों खामखा में जो है हम ऐसी किसी बात का जिक्र करें। हमें तो सिर्फ ये है कि जो भी इस सिलसिले में गुनहगार होगा वो अल्लाह ताला के यहाँ पहुँच चुका है, अल्लाह तबारक व तआला को जो सज़ा देनी होगी वो सज़ा वो देगा, ये उसका मामला है, हमारा तो इससे कोई ताल्लुक नहीं है। हमें तो सिर्फ ये जानना है कि हम जिनके बारे में भी बातें करते हैं वो लोग तो हमसे बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छे थे, उनका दीन उनका ईमान और उनकी ज़िंदगी हमसे कहीं बेहतर रही है। हमें तो अपने ईमान की खैर मनानी चाहिए, हमें तो अपने इस्लाम का जायज़ा लेना चाहिए और हमें अपने बारे में सोचना चाहिए कि हम किस हद तक इस्लाम को फॉलो कर रहे हैं और अल्लाह तबारक व तआला के इस दीन पर कहाँ तक हमारा अमल है और हम कहाँ तक मुसलमान हैं, किस हद तक हमारे अंदर इस्लाम की रोशनी बाकी है। ये हमें सोचना है, ये हमें जानना है, अपने बारे में सोचना है। पहले जो लोग गुजर चुके हैं मेरे भाइयों, तारीख का एक हिस्सा। यहाँ पर ऐसे लोग भी होते हैं जो ये भी कह देते हैं कि हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की गलती थी या फलां की गलती थी या फलां ने ऐसा किया, ये भी कहने वाले मेरे भाइयों कह देते हैं जब तारीख बयान करते हैं कि हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु जब कूफे की तरफ जा रहे थे तो बड़े बड़े सहाबा ने उनको मना किया लेकिन वो नहीं माने और फिर भी चले गए। अगर वो बड़े बड़े सहाबा की बात मान लेते थे तो ये हादसा नहीं होता था। कहने वाले मेरे भाइयों ऐसे भी कह जाते हैं, खुतबे देने वाले, तकरीरें करने वाले ऐसे भी कह जाते हैं मेरे भाई। ये सब चीज़ें गलत हैं, ये नहीं होता, ऐसा ना करते तो ऐसा नहीं होता। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज़ से मना किया है, जो चीज़ हो गई कभी भी आप उसके बारे में ये नहीं कह सकते कि अगर ऐसा ना किया होता तो ऐसा होता, ऐसा कर दिया इसलिए ऐसा हो गया, ये अगर मगर की कहानियां, इस्लाम में इससे मना किया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे रोका है, कहा यह तो शैतान का दरवाज़ा खोलता है। मैंने अभी बताया आपको कि हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के ताल्लुक से तो आपकी ज़िंदगी में ही अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ये वही भेज दी गई थी फरिश्ते के ज़रिए से कि आगे चल करके इनको कत्ल किया जाए। ये एक चीज़ मुकद्दर थी जो हो गई, अब उसके पीछे हमें ज़्यादा नहीं पड़ना चाहिए। हमारी पूरी तारीख ऐसी है मेरे भाई कि उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु को उनके घर के अंदर शहीद किया गया और वह कुआं जिन्होंने जो जिस कुएं को उन्होंने अपने माल से खरीद करके मदीने वालों के लिए मुसलमानों के लिए वक्फ कर दिया था, वो तन्हा इकलौता कुआं था पानी पीने के पानी का, इन्होंने अपने पैसे से उसे वक्फ किया था, उस कुएं का पानी भी उनसे रोक दिया गया था। उनकी आखिरी ज़िंदगी में मज़लूमियत की ये दास्तान मेरे भाइयों मौजूद है और ये सही रिवायतों से साबित चीज़ है। बलवाइयों ने उनके साथ इतना जो है बुरा सलूक किया था, लेकिन वो एक तारीख का हिस्सा है, तारीख गुजर चुकी है। हम उसका तारीख को तो याद रखते हैं लेकिन हर साल उसका जिक्र नहीं करते। उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को मेरे भाइयों शहीद किया गया उस वक्त जब वो फजर की नमाज पढ़ा रहे थे। फजर की नमाज मस्जिद नबवी में पढ़ा रहे थे उस वक्त उनके ऊपर हमला करके उन्हें शहीद किया गया। ये तारीख है। उसके बाद अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के वालिद अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये नमाज पढ़ाने जा रहे थे फजर की। फजर के वक्त ही की बात है, अंधेरा होता था और इस तरह के हमले भी लोग उस जमाने में ऐसे ही किया करते थे। उनके ऊपर भी दुश्मनों ने
اس وقت حملہ کیا اور وہ بھی اس میں شہید ہوئے فجر کی نماز کے لیے میرے بھائی. اور صرف یہی نہیں، صرف علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی نہیں بلکہ خوارج نے، خوارج بعد یہ جو ہے ایک فرقہ وجود میں آیا، تو انہوں نے ایک ہی وقت میں تین آدمیوں کے قتل کا پلان بنایا تھا. بات پورے طریقے سے طے کی انہوں نے اور تین آدمیوں کو متعین کیا کہ ایک ہی تاریخ اور ایک ہی نماز کا وقت دیا کہ اس نماز کے لیے جب وہ آئیں گے تو اس وقت ان کو شہید کر دینا ہے. تین آدمی، ایک جو ہے کوفے میں آیا جو علی رضی اللہ تعالی عنہ جہاں نماز پڑھاتے تھے وہاں پہ، ایک مصر گیا وہاں پہ عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ گورنر تھے اور وہی نماز پڑھایا کرتے تھے، تو وہاں ان کو شہید کرنے کے لیے، عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کرنے کے لیے دوسرے آدمی کو متعین کیا. شام کے علاقے میں جو ابھی سیریا وغیرہ کا پورا ایریا ہے، فلسطین سیریا وغیرہ کا، یہ پورا ملا کر کے ایک ملک تھا شام کہلاتا تھا. شام کے اس علاقے میں معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، تیسرا آدمی جو متعین کیا گیا ان کے قتل کے لیے کہ یہ جب فجر کی نماز کو آئے، کیونکہ جو گورنر ہوتا تھا وہی نمازیں بھی پڑھاتا تھا، جو خلیفہ ہوتا تھا وہی نمازیں بھی پڑھاتا تھا، یہی طریقہ تھا. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھانے کے لیے گئے، انہیں شہید کر دیا گیا. اس دن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار تھے، خود نہیں جا سکے، انہوں نے دوسرے شخص کو نائب مقرر کیا کہ آج آپ فجر کی نماز پڑھائیں گے، تو اس شخص کو عمر بن عاص سمجھ کر کے اس کو بھی شہید. عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ محفوظ رہے کیونکہ وہ اس دن حاضر نہیں تھے، ان کی طبیعت خراب تھی. معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فجر کی نماز کے لیے گئے پڑھانے کے لیے، تو ان کے اوپر بھی حملہ کیا گیا، وہ بھی زخمی ہوئے، لیکن وہ بعد میں اچھے ہو گئے اس زخم سے، وہ شہید نہیں ہوئے. یہ میرے بھائیوں، دشمنوں کی طرف سے اکثر اس طرح کی چیزیں ہوتی رہی ہیں. بعد میں امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ نظام قائم کیا کہ جو بھی خلیفہ ہوگا، گورنر ہوگا، نماز پڑھانے کے لیے بھی جب وہ آ جاتا ہے تو اس ٹائم پر بھی یہ خطرہ رہتا ہے کہ پیچھے سے کہیں ان کے اوپر کوئی حملہ نہ کر دے. تو انہوں نے یہ سیکورٹی کا نظام انہوں نے قائم کیا، امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. اور اس کے بعد سے اب تک تاریخ یہ ہے کہ اب جو خلیفہ ہوتا ہے، جو بھی امیر المومنین ہوتا ہے، تو وہ سیکورٹی گارڈ کے بغیر باہر نہیں جاتا ہے، اس کے ساتھ سیکورٹی گارڈ ہوتی. تو یہ میرے بھائیوں ہماری تاریخ کا حصہ ہے، یہ چیزیں ہوئی ہیں پہلے، لیکن اس میں سے کوئی بھی چیز ایسی نہیں تھی کہ اس کو باقاعدہ جو ہے ہر سال ذکر کیا جائے، لوگوں کے سامنے بیان کیا جائے اور اس زخم کو پھر سے ہرا کیا جائے، یہ جو ہے، یا اس کے اوپر کوئی ماتم کیا جائے، ایسا کچھ بھی میرے بھائیوں نہیں تھا. یہ خامخواہ کی چیزیں محرم سے جڑ گئی ہیں، یہ ہماری تاریخ کا حصہ نہیں تھی، یہ ہمارے دین کا حصہ نہیں تھی. بعد میں یہ چیزیں اس میں داخل کر دی گئی ہیں، ہمیں ان چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے. اور یہ ہمارا ہجری سال کا پہلا مہینہ، اس مہینے میں نئے امنگ اور نئے جو ہے جوش، نئے ولولے، اور جو ہے مکمل طریقے سے نشاط اور ایکٹیو ہو کر کے، ایکٹیونیس جسے آج کہتے ہیں،
हमें दीन की तरफ पलट के आना चाहिए, अपना मुहासबा करना चाहिए और ये कोशिश होनी चाहिए कि हम अपने दीन की तरफ पलट आएँ, अपनी तारीख की तरफ पलट आएँ और अपनी शरीयत की तरफ पलट आएँ। अपनी ज़िंदगी में हम दीन को नाफिज करें और दीन के मुताबिक हम अपनी ज़िंदगी बसर करें। दूसरों पर तबर्रा करना, लान तान करना, ये हमारी शान नहीं रही है, ये हमारी पहचान नहीं रही है, ये हमारा तरीक़ा नहीं रहा है। हमारा तरीक़ा मेरे भाइयों यही रहा है कि जो पहले गुज़र चुके हैं, हम तो उनके बारे में कोई बात भी नहीं करते कि वो पहले गुज़र चुके हैं, उनके जो भी मामलात थे वो अल्लाह तबारक व तआला के पास पहुँच चुके हैं, ये उनका मामला है। हम सिर्फ ये हमसे मुतालबा है एक मोमिन होने की हैसियत से, साहिब ईमान होने की हैसियत से। कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने इसका जिक्र फरमाया कि जो लोग बाद में आए हैं उनकी जिम्मेदारी ये होती है कि जो पहले गुजर चुके हैं वो अगर अहले ईमान हैं तो उनके हक में दुआए मगफिरत करते रहें। हमें तो दुआए मगफिरत करने की तालीम दी गई है, हम सबके लिए दुआए मगफिरत करते हैं। उनके जो भी मामलात हैं वो उनके रब के हवाले हैं। बकिया हमारे ईमान का तकाजा ये है कि जो भी पहले अहले ईमान गुजर चुके हैं हम सारे अहले ईमान के लिए मगफिरत की दुआएं करते हैं, मगफिरत की दुआ करते रहेंगे। अल्लाह तबारक व ताला के हवाले उनका ईमान, उनका अमल जैसा कुछ भी रहा है, लेकिन हमारा अपना, हमारे ईमान का तकाजा और हमारी अपनी जिम्मेदारी ये है कि हम उनके हक में दुआए मगफिरत करते रहेंगे। मेरे भाइयों, यही हम सब की जिम्मेदारी है और यही आज के खुतबे का खुलासा भी है। आखिर में फिर एक मरतबा आपके सामने ये बात दोहरा दूँ कि इस महीने की 10 तारीख को जिसे यौम आशूरा कहा जाता है, यौम आशूरा का रोज़ा रखना ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, आपके सहाबा की सुन्नत है, तरीक़ा है। उस दिन हमें रोज़ा रखने का अहतमाम करना चाहिए और बेहतर ये है कि 9 और 10 मुहर्रम को रोज़ा रखें, दो दिन का रोज़ा रखें। यही प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश थी। और अगर कोई आदमी 9 मुहर्रम का रोज़ा नहीं रख पाया, 10 मुहर्रम का रोज़ा रखा है, तो उसके बाद वो चाहे तो 10 के साथ 11 मुहर्रम का भी रोज़ा रख सकता है, कोई हर्ज की बात नहीं। तो बाद में भी रोज़ा रख लेगा तब भी मुखालफत की जो बात कही गई थी वो हो जाती है। और अगर कोई शख्स 3 दिन रोज़ा रख लेता है, यानी 9 मुहर्रम, 10 मुहर्रम, 11 मुहर्रम, तो इमाम इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह इसको सबसे बेहतर समझते थे। हाफिज़ इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह ने भी इसको बेहतर समझा कि कोई हर्ज नहीं है मुहर्रम के महीने में रोज़ा रखना, ये रमज़ान के महीने के बाद सबसे अफजल रोज़ा मुहर्रम के महीने का ही होता है, तो इस महीने में अगर 3 दिन भी रोज़ा रख लिया है तो ये अच्छी बात है, कोई हर्ज की बात नहीं है, ये उसके हक़ में जायज़ होगा। ये चंद बातें थीं, इसी पर आज का ये खुतबा ख़त्म करते हैं। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला उन तमाम मोमिनीन की मगफिरत फरमाए जो हमसे पहले गुजर चुके हैं। अल्लाह तबारक व ताला उनकी लग्जिशों को माफ़ फरमा दे और उन्हें अल्लाह तबारक व ताला अपनी रहमत के साए में जगह दे। जो भी ज़िंदा हैं अल्लाह तबारक व ताला उनको सेहत व आफ़ियत के साथ ज़िंदगी को बाकी रखे उनकी, और अल्लाह तबारक व ताला जो भी बीमार हैं उनकी बीमारियों को दूर फरमा करके उन्हें शिफाए कामिल व आजिल अता फरमा। आए हमारे रब, जो भी ज़िंदा हैं, जब तक भी ज़िंदा हैं, हम सबको ईमान पर ज़िंदा रख, और जब भी हमारा खातिमा हो तो कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह पर हमारा खातिमा हो। आमीन। अकूलु क़ौली हाज़ा वास्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइल मुमिनीन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु अल-ग़फ़ूरुर रहीम व रब्बुन हलीम।